हेलो डियर स्टूडेंट्स, आई एम डॉक्टर मोहम्मद इस्माइल, डिपार्टमेंट ऑफ जूलॉजी, जेटी आर्ट्स साइंस एंड कॉमर्स कॉलेज। टुडे इन दिस वीडियो आई एम गोइंग टू टॉक अबाउट गुड डिसीजन मेकिंग। एज वी आर वेरी वेल अवेयर अबाउट दैट इट इज़ अ पार्ट ऑफ डे टू डे लाइफ एंड सम प्रोफेशनल जॉब ऑल्सो। पीपल एट मैनेजेरियल लेवल टेक सम decision for the whole and soul development of their organization, their company, and it is an art and skill that how to cope with different problems at different levels. So to make you familiar with how to make a good decision, here we are going to see what is good decision making, its different types, and how to take a good decision. So let's start. Dear student, decision making involves the selection of a course of action from among two or more possible alternatives in order to arrive at a solution for a given problem. As the preceding definitions demonstrate that decision making is a collaborative process carried out by a group of specialists in order to improve the functioning of any business. जैसे कि हम अभी ये एक definition देखा, decision making involves that the selection of a course of action from among two or more possible alternatives. डियर स्टूडेंट, जैसे कि हम जानते हैं डे टू डे लाइफ में हम कुछ प्रॉब्लम फेस करते हैं और उस प्रॉब्लम को सॉल्व करने के लिए हमारे पास एक से ज़्यादा हम अल्टरनेटिव्स हमारे सामने भी आते हैं। हम उन अल्टरनेटिव्स में से ऐसे अल्टरनेटिव को चूज़ करते हैं जो उस प्रॉब्लम के लिए परफेक्ट सॉल्यूशन हो, तो इसी का नाम गुड डिसीजन मेकिंग है। The decision making process is critical to an organization's success because it is a continuous activity. देखो, जैसे कि हम जानते हैं डे टू डे लाइफ में भी हम कहीं ना कहीं नई नई प्रॉब्लम से फेस करते हैं, तो सिमिलरली एक ऑर्गेनाइजेशन में जब कोई काम करता है तो डे टू डे लाइफ में उस पर्टिकुलर ऑर्गेनाइजेशन में नए नए प्रॉब्लम्स आते हैं और उन नई प्रॉब्लम्स को सॉल्व करते करने के बाद ही एक ऑर्गेनाइजेशन, एक कंपनी सक्सेसफुल होती है, बिकॉज इंटेलेक्चुअल माइंड्स आर इन्वॉल्व इन द डिसीजन मेकिंग प्रोसेस। सॉलिड साइंटिफिक नॉलेज, स्किल एंड एक्सपीरियंस एज वेल एज मेंटल मैच्योरिटी आर रिक्वायर्ड फॉर टेकिंग गुड डिसीजंस। दीज आर सम रिक्वायरमेंट्स for making a good decision, like you should have to be very familiar about and very much experienced about good decision making. You have to be very skilled person in decision making, and you have some scientific knowledge also, and good mental maturity. So these are the some requirements to take some good decision. Further, decision making process can be regarded as check and balance system that keeps the organization growing both in vertical and linear direction. It means that decision making process seeks a goal. The goal are preset business objectives, company missions and its vision. For example, you are working in any company and that company obviously has some vision and mission. So you should have to take decision that develop and that will be fulfill the mission, vision and mission of that company. And to achieve these goals, company may face lots of obstacles in administrative, operational, marketing and operational domains also.
Such problems are sorted out through comprehensive decision-making process. Look, हर कंपनी के अंदर कहीं ना कहीं अलग अलग उसके फील्ड में प्रॉब्लम्स फेस मतलब प्रॉब्लम्स आती हैं डे टू डे लाइफ में, और कंपनी का विजन और मिशन को ध्यान में रखते हुए जो लीडर्स होते हैं, जो मैनेजर्स होते हैं, वो ऐसे डिसीज़न लेते हैं जो कंपनी के विजन और मिशन को प्रॉपरली फिट बैठें। नो डिसीज़न कम्स एज एंड इन इटसेल्फ सिंस इन इट मे इन्वॉल्व न्यू प्रॉब्लम्स टू सॉल्व। When one problem is solved, another arises, and so on. This is the continuation, such that decision-making process, as said earlier, is a continuous and dynamic one. In any situation, for example, decisions cannot be made on the heat of the moment. It should take the following steps. Means. जब हम कोई डिसीज़न लेते हैं या किसी ऑर्गेनाइजेशन में हम एज ए मैनेजर एज ए सुपरवाइज़र के तौर पे काम कर रहे होते हैं, तो हमें कुछ डिसीज़न लेना जब होता है तो कुछ उसके स्टेप्स होते हैं। एंड व्हाट आर दोज स्टेप्स? नंबर वन इज डिफाइनिंग द प्रॉब्लम। फर्स्ट ऑफ ऑल आपको डिसीज़न किस बारे में लेना है, सबसे पहले उस प्रॉब्लम को देखना होता है, उसी को हम कहते हैं डिफाइनिंग द प्रॉब्लम। देन सेकंड वन इज गैदरिंग इंफॉर्मेशन एंड कलेक्टिंग डेटा। सेकंड इम्पॉर्टेंट प्रोसेस होती है आफ्टर डिफाइनिंग द प्रॉब्लम कि आपको इंफॉर्मेशन कलेक्ट करना है उस पर्टिकुलर प्रॉब्लम को सॉल्व करने के लिए। सेकंड इम्पॉर्टेंट प्रोसेस होती है गैदरिंग इंफॉर्मेशन। देन नंबर थ्री इज आइडेंटिफाइंग द अल्टरनेटिव्स। जब बहुत सारा डाटा आपके पास कलेक्ट हो जाता है, आपने बहुत सारी इन्फॉर्मेशन उस पर्टिकुलर प्रॉब्लम को सॉल्व करने के लिए कलेक्ट कर लिया है, तो अब आपके पास ऑब्वियसली उस पर्टिकुलर प्रॉब्लम को सॉल्व करने के लिए एक से ज़्यादा अल्टरनेटिव्स होते हैं, तो उन अल्टरनेटिव्स को आपको आइडेंटिफाई करना है। देन नंबर फोर वन द नेक्स्ट स्टेप इज डेवलपिंग एंड वेइंग द ऑप्शंस। देन उन अल्टरनेटिव्स में से आपको एक ऐसा अल्टरनेटिव चूज करना होता है जो आपकी प्रॉब्लम का परफेक्ट सॉल्यूशन हो, उसी को हम वेइंग द ऑप्शंस कहते हैं। देन चूजिंग बेस्ट पॉसिबल ऑप्शन, दिस वन इज ऑल्सो द सेम वन, चूजिंग द बेस्ट ऑप्शन अमंग द अल्टरनेटिव्स। नेक्स्ट वन इज प्लान एंड एग्जीक्यूट। देन उसके बाद की स्टेप ये होती है कि जब आप किसी एक अल्टरनेटिव को फाइनल कर लेते हैं तो उसको इम्प्लीमेंटेशन के लिए आपको कोई स्ट्रेटेजी प्लान करना होती है, उसी को हम प्लान एंड एग्जीक्यूट कहते हैं। एंड द नेक्स्ट एंड द मोस्ट इम्पॉर्टेंट वन, टेक फॉलो अप एक्शन। जब आप एक डिसीज़न ले लेते हैं तो कहीं ना कहीं उससे वो उसका फॉलो अप लेते रहते हैं, वेदर द डिसीज़न इज़ करेक्ट वन and whether it is suitable for the vision and mission of the organization, to isi ko hum follow up kehte hain. Since decision making process follows the above sequential steps, a lot of time is spent in this process. Kafi waqt guzarta hai in problems ko solve karne, matlab hum jab स्टेप बाय स्टेप किसी प्रॉब्लम को सॉल्व करते हैं तो ऑब्वियसली इसमें काफ़ी टाइम जाता है। दिस इज़ द केस विद एवरी डिसीजन टेकन टू सॉल्व मैनेजमेंट एंड एडमिनिस्ट्रेटिव प्रॉब्लम्स इन ए बिजनेस सेटिंग। दो द होल प्रोसेस इज टाइम कंज्यूमिंग, द रिजल्ट ऑफ सच प्रोसेस इन ए प्रोफेशनल ऑर्गेनाइजेशन इज नोबल वन। सो लेट्स स्टार्ट वन बाय वन। द फर्स्ट वन इज द defining the problem. To make a decision, you must first identify the problem you need to solve or the question you need to answer. सबसे पहला ही important ये होता है कि आपको किसी problem को solve करना है तो सबसे पहले problem को समझना है। Clearly define your decision.
मीन्स इफ प्रॉब्लम आपको पता है तो उसका सॉल्यूशन कैसे निकालना है और क्या सॉल्यूशन निकालना है, इस चीज़ को समझना सबसे पहले ज़रूरी है। इफ़ यू मिस आइडेंटिफाई द प्रॉब्लम टू सॉल्व और इफ़ द प्रॉब्लम यू हैव चूजन इज टू ब्रॉड, यू विल नॉक द डिसीजन ट्रेन ऑफ द ट्रैक बिफोर इट इवन लीव्स द स्टेशन। वेरी बेस्ट लाइन है। आपको जब प्रॉब्लम समझ में नहीं आएंगे, आपने सबसे पहले स्टेप ही आपने मिस कर दिया, आपने प्रॉपरली आपकी प्रॉब्लम्स को आइडेंटिफाई नहीं किया, तो ऑब्वियसली आप सॉल्यूशन भी आप अनआइडेंटिफाइड प्रॉब्लम का ही निकालोगे। इस तरह से एक स्टेशन के बाद बहुत सारी पटरियां निकलती हैं, अगर ट्रेन गलत पटरी पकड़ ली तो ऑब्वियसली उसका नेक्स्ट स्टेशन भी गलत होगा। तो सबसे पहला ही स्टेप सबसे क्रूशियल है, आइडेंटिफाइंग द प्रॉब्लम। इफ यू नीड टू अचीव ए स्पेसिफिक गोल फ्रॉम योर डिसीजन, मेक इट मेजरेबल एंड टाइमली। देन नेक्स्ट पॉइंट ये होता है कि अगर आपको एक स्पेसिफिक गोल को अचीव करना है फ्रॉम मेकिंग योर डिसीजन, सो यू शुड हैव यू मस्ट बी मेजरेबल। आपको लॉजिकल और रीजनेबल होना ज़रूरी है एंड यू शुड बी टाइमली। तो डिफाइनिंग प्रॉब्लम इज द बेस्ट, मीन्स द फर्स्ट इम्पॉर्टेंट थिंग यू शुड हैव टू मेक ए गुड डिसीजन। देन नेक्स्ट वन इज द गैदरिंग इंफॉर्मेशन एंड कलेक्टिंग डेटा। द सेकेंड इम्पॉर्टेंट थिंग और द सेकेंड इम्पॉर्टेंट स्टेप इज द गैदरिंग इंफॉर्मेशन एंड कलेक्टिंग डेटा। वंस यू हैव आइडेंटिफाइड योर प्रॉब्लम, इट्स टाइम टू गैदर द इंफॉर्मेशन रिलेवेंट टू दैट चॉइस। आपको ऐसी सारी इंफॉर्मेशन कलेक्ट करना है उस पर्टिकुलर प्रॉब्लम को सॉल्व करने के लिए, अलग अलग सोर्सेज से आपको इंफॉर्मेशन कलेक्ट करना है, इसी को हम गैदरिंग इंफॉर्मेशन कहते हैं या कलेक्टिंग डेटा कहते हैं। डू एन इंटरनल असेसमेंट। अब ये गैदरिंग इंफॉर्मेशन मीन्स कलेक्टिंग डेटा, आप इंफॉर्मेशन कैसे कलेक्ट करेंगे, तो सबसे पहली स्टेप ये होती है कि आपको इंटरनल असेसमेंट करना है, सीइंग वेयर योर ऑर्गेनाइजेशन हैज सक्सीडेड एंड फेल्ड इन एरियाज रिलेटेड टू योर डिसीजन। आपको पहले थोड़ा सा इंटरनल असेसमेंट करना है, आप जिस ऑर्गेनाइजेशन में काम कर रहे हो कि पास्ट में इस पर्टिकुलर प्रॉब्लम को लेकर कंपनी ने क्या डिसीजन लिया है, और जो कुछ भी डिसीजन लिया है क्या उसमें सक्सेस रही है कंपनी या फेल हो गई है, तो इसी को हम इंटरनल असेसमेंट कहते हैं किसी भी एक ऑर्गेनाइजेशन में। देन ऑल्सो सीक इंफॉर्मेशन फ्रॉम एक्सटर्नल सोर्सेस। देन सेकंड इम्पोर्टेंट जो वे है इंफॉर्मेशन को कलेक्ट करने का, वो है एक्सटर्नल सोर्सेस। अब किसी एक्सटर्नल सोर्सेस से इंफॉर्मेशन हासिल कीजिए, इंक्लूडिंग देखो किस कैसे हम एक्सटर्नल सोर्सेस से इंफॉर्मेशन हासिल कर सकते हैं। नंबर वन स्टडीज़, आपको कुछ स्टडी करना है मटेरियल्स की। देन नंबर टू इज़ मार्केट रिसर्च, आपको मार्केट रिसर्च भी करना है। एंड इन सम केसेस इवैल्यूएशन फ्रॉम पेड कंसल्टेंट्स, आपको किसी ऐसी एजेंसी के थ्रू इंफॉर्मेशन हासिल करनी है जो इन कामों के लिए कुछ मतलब पेमेंट मतलब कुछ लेते हैं पैसे वगैरह, तो ऐसी कंपनीज को आपको हायर करना होती है सिर्फ इंफॉर्मेशन कलेक्ट करने के लिए। जैसे फॉर एग्जांपल किसी कंपनी को कोई प्रोडक्ट लॉन्च करना है, तो कंपनी पहले उस पर्टिकुलर प्रोडक्ट की डिमांड पब्लिक में देखती कितनी है। तो डिमांड कैसे देखा जाता है, कुछ एक्सटर्नल एजेंसीज होती है जो मार्केट रिसर्च करती है, तो इसी को हम डाटा कलेक्शन कहते हैं। कीप इन माइंड यू कैन बिकम बॉक्ड डाउन बाय टू मच इंफॉर्मेशन एंड दैट माइट ओनली कॉम्प्लिकेट द प्रोसेस। ऑब्वियसली बहुत ज़्यादा भी इंफॉर्मेशन कभी कभी टाइम डिले कर देता है, या कभी कभी हो सकता है कि हम सही डिसीजन ना ले पाएं। तो इन्फॉर्मेशन भी प्रिसाइज होना चाहिए और बहुत ज़्यादा अननेसेसरी इन्फॉर्मेशन भी नहीं होनी चाहिए। व्हेन मेकिंग गुड डिसीजन इट इज़ बेस्ट टू गैदर नेसेसरी इन्फॉर्मेशन दैट इज
directly related to the problem. Doing this will help you to better understand what needs to be done in solving the problem and will also help to generate ideas for a possible solution. Obviously, देखो, unnecessary information काफ़ी bother करेगा decision makers को और अपने tracks से हटा देगा. तो information सिर्फ उसी चीज़ की collect करो जो आपकी problem से related है. When gathering information, it is best to make a list of every possible alternatives. Even ones that may initially sound silly or seem unrealistic. सबसे पहले जब information आप collect करने जा रहे हो किसी problem को solve करने के लिए, तो आप एक list बना लो कि information आपको कहाँ से collect करनी है. Second thing, क्या क्या collect करना है. चाहे वो बहुत छोटी सी चीज़ ही क्यों ना हो, लेकिन कभी कभी छोटी चीज़ें को हम सिली और अनरियलिस्टिक करके अगर साइड में कर दे तो हो सकता है हम प्रॉपर डिसीजन ना ले पाए या इन्फॉर्मेशन हमारी सफिशिएंट ना रहे. ऑलवेज सीक द ओपिनियंस ऑफ पीपल दैट यू ट्रस्ट और स्पीक टू एक्सपर्ट्स. ऑब्वियसली जो एक्सपर्ट्स होते हैं या आप के आसपास, फॉर एग्जांपल आप मैनेजरियल लेवल पर काम कर रहे हो तो आपके जो स्टाफ है उनसे डिस्कस कीजिए कि क्या इन्फॉर्मेशन और कहाँ से इन्फॉर्मेशन हमें कलेक्ट करनी है. सेकंड थिंग, बिकॉज इट हेल्प यू टू कम अप विद अ वैरायटी ऑफ सॉल्यूशंस. ऑब्वियसली सारे अलग अलग सॉल्यूशन आपको बताएंगे तो आपको कुछ इसमें से बेस्ट आइडियाज नज़र आएंगे. एंड व्हेन वेइंग ऑल योर ऑप्शंस फॉर अ फाइनल डिसीजन, यू विल वांट टू गैदर एज मेनी रिसोर्सेज एज पॉसिबल इन ऑर्डर टू मेक द बेस्ट डिसीजन. और आपको हो सके जित अलग अलग जगहों से आपको इन्फॉर्मेशन कलेक्ट करना हो तो ग्रुप डिस्कशन ये काफ़ी इम्पोर्टेंट होता है डेटा कलेक्शन के अंदर. तो ये सेकंड इम्पोर्टेंट स्टेप थी डिसीजन मेकिंग के अंदर. नेक्स्ट वन इज द थर्ड वन, आइडेंटिफाई द अल्टरनेटिव्स. लुक डियर स्टूडेंट, एक्सपीरियंस देन एक्सपेरिमेंटेशन and research and analysis are the three common tools or approaches for choosing the best alternatives in decision making. देखो, experience भी काफ़ी मायने रखता है क्योंकि basically जो multinational या बड़ी corporate companies होती है वो काफ़ी well experienced, highly experienced personalities को, persons को हायर करती है, अपॉइंट करती है अपनी कंपनीज़ के अंदर, टॉप लेवल की पोजीशन उन्हें देती है, टॉप मैनेजर लेवल की पोजीशन देती है क्योंकि वो काफ़ी एक्सपीरियंस्ड होते हैं. नंबर टू, क्योंकि ये आइडेंटिफाई अल्टरनेटिव्स में हमें यही पढ़ना है कि हम किन किन चीज़ों से हम बेस्ट ऑप्शन को चूज़ कर सकते हैं. इसमें सबसे पहले एक्सपीरियंस आता है. देन नेक्स्ट वन इज़ एक्सपेरिमेंटेशन एंड द नेक्स्ट वन इज़ द थर्ड वन इज़ रिसर्च एनालिसिस. सो लेट्स सी वन बाय वन. सबसे पहले हम एक्सपीरियंस देखते हैं. एक्सपीरियंस इज़ ए ग्रेट गाइड. ऑब्वियसली वी नो दैट एक्सपीरियंस से काफ़ी कुछ चीज़ें आसान हो जाती है. जो पास्ट में हम जहाँ पर फेल हुए थे, ऑब्वियसली हम उसी गलती को दोबारा नहीं दोहराते. इसी चीज़ को हम एक्सपीरियंस भी कहते हैं. डिपेंडेंस ऑन पास्ट एक्सपीरियंस देयरफॉर प्लेज ए कंपैरेटिवली बिग रोल इन डिसीजन मेकिंग. पास्ट एक्सपीरियंस काफ़ी इम्पोर्टेंट होता है. एक्सपीरियंस्ड पर्सन यूजुअली बिलीव ऑफन विदाउट रियलाइजिंग इट दैट द थिंग्स दे हैव सक्सेसफुली अकम्प्लिश्ड एंड द मिस्टेक्स दे हैव मेड प्रोवाइड ऑलमोस्ट ए फुल प्रूफ गाइड टू द फ्यूचर. ऑब्वियसली एक्सपीरियंस इसी को कहते हैं कि पास्ट में जो गलतियाँ उनसे हुई है उसको दोबारा दोहराते नहीं है और पास्ट में जो कमियाँ रह जाती हैं, जो कुछ खामियां रह जाती वो फ्यूचर में उनको ऐसे एक्सपीरियंस पर्सन फुलफिल कर लेते हैं एक गुड डिसीजन मेकिंग के लिए. तो एक्सपीरियंस यहाँ काम आता है. एक्सपीरियंस हेल्प्स ए ग्रेट डील टू डेवलप द एबिलिटी टू डिप्लॉय गुड जजमेंट. हाउएवर वन शुड बी कॉशियस ऑफ यूजिंग पास्ट एक्सपीरियंस मेयरली आउट ऑफ ब्लाइंड reverence for the old one. As a guide for future action, it can be dangerous too. Look,
कभी कभी एक्सपीरियंस भी हमें धोखा दे देता है, क्योंकि पास्ट की सिचुएशन कंपनी की अलग थी, करंट की सिचुएशन मार्केट की और कंपनी की अलग है। दैट्स व्हाई एक्सपीरियंस के साथ साथ हमें कुछ आसपास के ऐसी इंफॉर्मेशन पर भी बिलीव करना चाहिए जिससे हम एक अच्छा डिसीजन ले सकते हैं। फर्स्टली, मोस्ट पीपल फेल टू रिकॉग्नाइज द अंडरलाइंग रीजंस फॉर देयर मिस्टेक्स और फेल्यूअर्स। सेकेंडली, पास्ट एक्सपीरियंस मे नॉट एट ऑल बी एप्लीकेबल टू न्यू प्रॉब्लम्स विच नीड न्यू सॉल्यूशंस। इसीलिए एक्सपीरियंस के साथ साथ हमें कुछ इंफॉर्मेशन भी कलेक्ट करना जरूरी होता है। हाउएवर, इफ अ पर्सन केयरफुली एनालाइज एक्सपीरियंस इंस्टेड ऑफ ब्लाइंडली फॉलोइंग इट, फाइंड आउट द एक्चुअल रीजंस फॉर और कॉजेस ऑफ सक्सेस और फेल्यूअर, द एक्सपीरियंस कैन बी यूजफुल एज अ बेसिस फॉर डिसीजन मेकिंग। लास्ट पॉइंट देखो, इसमें ऐसा है कि एक्सपीरियंस पर ब्लाइंडली हमें बिलीव नहीं करना चाहिए। हाँ, उससे कुछ सीख कर हम फ्यूचर के लिए और जो प्रेजेंट में सिचुएशन है उसको ध्यान में रखते हुए और पास्ट का एक्सपीरियंस हम ध्यान में रखते हुए हम अच्छा डिसीजन ले सकते हैं, ना कि सिर्फ एक्सपीरियंस को ब्लाइंडली फॉलो करते हुए डिसीजन ले लें जबकि प्रॉब्लम कुछ और थी, हमने कुछ और डिसीजन ले लिया। तो दिस इज ऑल अबाउट द एक्सपीरियंस, वेरी मच इंपॉर्टेंट पॉइंट इन आइडेंटिफाइंग द अल्टरनेटिव्स। नेक्स्ट वन इज द एक्सपेरिमेंटेशन, ट्राइंग वन ऑफ द अल्टरनेटिव्स एंड सी हाउ इट गोज इज द यूजुअल वे ऑफ चूजिंग एन अल्टरनेटिव। देखो, बेसिकली हम खुद अपनी लाइफ में कई बार ऐसा करते हैं कि कुछ नया अल्टरनेटिव चूज करते हैं बजाय इसके कि जो अल्टरनेटिव उस पर्टिकुलर प्रॉब्लम को फिट बैठ रहा हो। सिर्फ हम एक्सपेरिमेंट करने के लिए कुछ नया अल्टरनेटिव चूज करते हैं तो ऐसा करना ही एक्सपेरिमेंटेशन कहलाता है। लेकिन कभी कभी ये एक्सपेरिमेंटेशन गलत भी होता है, या कभी कभी इसमें बहुत ज़्यादा सक्सेस मिलती है। देखते हैं, दिस काइंड ऑफ एक्सपेरिमेंटेशन इज ऑफन यूज इन साइंटिफिक इंक्वायरी। इट इज़ फ्रिक्वेंटली सजेस्टेड दैट दिस मेथड शुड बी यूज क्वाइट ऑफन इन मैनेजमेंट, बिकॉज ओनली बाय ट्राइंग वेरियस अल्टरनेटिव्स a manager can be sure about the best way, especially in view of intangible factors involved in decision process. The experimental method is likely to be the most expensive of all methods, particularly where it involves a substantial amount of money and manpower. देखो, कभी कभी क्या होता है, एक्सपेरिमेंटेशन का मेथड अप्लाई करना कभी कभी कंपनी के लिए भारी पड़ता है। क्यों? कि एक्सपेरिमेंटेशन में रिस्क बहुत ज़्यादा होता है, नंबर टू मैन पावर बहुत लगते हैं, एंड नंबर थ्री अमाउंट ऑफ मनी ज़्यादा लगता है। मोर ओवर, इवन आफ्टर कैरिंग आउट एन एक्सपेरिमेंट, डाउट्स मे रिमेन अबाउट इट्स सर्टनिटी एंड रियल नेचर। देयरफॉर दिस शुड बी यूज्ड ओनली आफ्टर कंसिडरिंग अदर अल्टरनेटिव्स। देखो, लास्ट पॉइंट एक्सपेरिमेंटेशन में ऐसा है कि हम जब किसी प्रॉब्लम को सॉल्व करने के लिए किसी एक अल्टरनेटिव, न्यू अल्टरनेटिव को एज ए एक्सपेरिमेंट हम हमारे डिसीजन में इन्वॉल्व करते हैं, तो कभी कभी जो हमारा एक्चुअल प्रॉब्लम है वो एज इट इज़ रहता है और हमारा एक्सपेरिमेंटेशन फ्लॉप चला जाता है। तो एक्सपीरियंस हमने इससे पहले देखा अल्टरनेटिव चूज़ करने में, दूसरी बात हमने देखा एक्सपेरिमेंटेशन, कहीं ना कहीं दोनों प्रोसीजर में, दोनों स्टेप के अंदर कुछ खामियां भी हैं और कुछ खूबियां भी हैं। बट नेक्स्ट जो हम अल्टरनेटिव देखने जा रहे हैं, रिसर्च एनालिसिस, ये काफ़ी यूज़फुल होता है, क्योंकि एज रिसर्च एनालिसिस हमें ये चीज़ को बताता है कि कौन सा अल्टरनेटिव में कितना फ़ायदा है, कौन सा अल्टरनेटिव कितना नुकसान है।
So now see, research analysis, one of the best technique for selecting from among बहुत सारे अल्टरनेटिव्स में देखने के लिए सबसे बेस्ट टेक्निक है व्हेन मेजर डिसीजन आर इन्वॉल्व्ड इन रिसर्च एनालिसिस. दिस अप्रोच मींस सॉल्विंग ए प्रॉब्लम बाय अंडरस्टैंडिंग इट एट फर्स्ट. सबसे पहला देखो, रिसर्च का सबसे पहला ही एक स्टेप ऐसा होता है कि हमें बहुत सारी इन्फॉर्मेशन को अच्छे से जानना होता है कि कौन सा अल्टरनेटिव इस प्रॉब्लम के लिए फिट बैठ रहा है. इट देयरफॉर इन्वॉल्व्स ए सर्च फॉर रिलेशनशिप अमंग द मोर क्रूशियल वेरिएबल्स रिस्ट्रिक्शंस एंड प्रीमाइसिस दैट बियर अपॉन द गोल रिक्वायर्ड. सबसे पहला इसमें पॉइंट होता है कि हमें कुछ ऐसी चीज़ें सर्च करना होती है जो हमारे प्रॉब्लम से लिंक्ड हो, रिलेशनशिप में हो. इट इज़ द पेन एंड पेपर अप्रोच टू डिसीजन मेकिंग, द सोल्यूशन टू ए प्लानिंग प्रॉब्लम and making a decision about it involved dissecting the problem into its component parts and studying their various quantitative and qualitative aspects. देखो, research analysis, जब हम किसी problem के alternatives को research analysis के through जानने की कोशिश करते हैं तो सबसे पहले हमें problems को dissect करना होता है. dissect करना means हमें इसको तोड़ना होता है, problem को पूरी तरह समझना होता है और फिर प्रॉब्लम की अलग अलग पार्ट्स के लिए क्या क्या अल्टरनेटिव्स हमारे पास अवेलेबल हैं ये देखना होता है. और ये अल्टरनेटिव्स हमें कैसे पता चलते हैं, रिसर्च से. हम इंफॉर्मेशन की जो इंफॉर्मेशन को कलेक्ट करते हैं देन उस पर्टिकुलर प्रॉब्लम्स को सामने रखकर और हमारे अल्टरनेटिव्स को सामने रखकर जज करते हैं कि विच अल्टरनेटिव शुड बी वेरी मच फिटेड इन दिस प्रॉब्लम और इसी को हम रिसर्च एंड एनालिसिस कहते हैं. नेक्स्ट वन इज द नेक्स्ट स्टेप इन गुड डिसीजन मेकिंग इज द डेवलपिंग एंड वेइंग द ऑप्शंस यूजिंग द इंफॉर्मेशन गैदर्ड एंड आइडेंटिफाइड अल्टरनेटिव्स वे योर ऑप्शंस कंसिडर द इम्पैक्ट ईच अल्टरनेटिव मे हैव ऑन द आउटकम इंक्लूडिंग अपॉर्चुनिटीज रिस्क पीपल एंड अलाइनमेंट ऑफ वैल्यूज. काफ़ी इंपॉर्टेंट पॉइंट है ये. पहला पॉइंट देखो, हमने देखा कि प्रॉब्लम हमें देखना है, देन हमने कलेक्शन ऑफ डेटा किया, देन हमने क्या किया इस चीज़ को तीन अलग अलग स्टेप से, एक्सपीरियंस से, एक्सपेरिमेंटेशन से एंड रिसर्च एनालिसिस से हमने अल्टरनेटिव्स में से चॉइस किया. देन हमें नेक्स्ट ये करना है कि डेवलपिंग एंड वेइंग द ऑप्शन. इस पर्टिकुलर स्टेप के अंदर जो लीडर्स होते हैं, जो मैनेजर लेवल के पर्सन्स होते हैं, ये सबसे पहले क्या करते हैं, बिफोर टेकिंग एनी डिसीजन सबसे पहले ये इसका आउटकम निकालने की कोशिश करते हैं कि अगर फॉर एग्जांपल ये अल्टरनेटिव मैं चूज़ करता हूँ तो इसका आउटकम क्या होगा, कंपनी की पॉलिसीज पर इसका क्या असर पड़ेगा, इसके विजन और मिशन पर क्या असर पड़ेगा, ऑर्गेनाइजेशन में जो पर्सन्स काम कर रहे हैं, जो स्टाफ काम कर रहे हैं, उस पर क्या असर हो, कितना रिस्क है. तो इसी को हम वेइंग द ऑप्शंस कहते हैं. आउटकम्स को देखकर उस पर्टिकुलर अल्टरनेटिव्स का वेटेज निकालना ही क्या है, डेवलपिंग एंड वेइंग द ऑप्शन. एज रिफ्लेक्ट ऑन हाउ ईच अल्टरनेटिव मे रिसॉल्व द प्रॉब्लम और अपॉर्चुनिटी begin to rank the alternatives means high weightage wale ko top par rakho then usse kam wale ko usse kam wale ko then in sare alternatives ko one by one linearly arrange karo ki kaun sa alternative kya outcomes ho sakte hain, risk factor kisme zyada hai. Think about the opportunities, risk, alternatives, past experiences, people with the best alternative first, that is the most likely to achieve the desired outcomes. Manager need to be able to weigh pros and cons. सबसे important है ये pros and cons. Then select the option that has the highest chances of success. Obviously मैंने आपको ये बताया कि एक list बनाना होती है सारे alternatives को one by one कि इस alternative के risk factor, risk इतना है इसमें, इसके success rate इतना हो सकता है. इस तरह से list बनाते हैं pros and cons को देखते हुए.
There are few common ways your team can analyze and weigh the evidence of options, and these are pros and cons list. हर alternative के pros and cons list आपको बनाना होगा. Then SWOT analysis, strength, weakness, opportunities analysis आपको करना होगा. Then decision matrix आपको करना होगा. So इस तरह से आप हर alternatives का एक particular way prepare करेंगे, weightage करके create करेंगे कि कौन सा alternative हमारी प्रॉब्लम को प्रॉपरली फिट बैठता है और हमारी ऑर्गेनाइजेशन के लिए कितना फ़ायदेमंद है, उसमें काम करने वाले स्टाफ के लिए कितना फ़ायदेमंद है. इसी को हम कहते हैं डेवलपिंग एंड वेइंग द ऑप्शन. नेक्स्ट वन इज द फिफ्थ वन, चूज अमंग अल्टरनेटिव्स. हियर इज द पार्ट ऑफ द डिसीजन मेकिंग प्रोसेस वेयर यू एक्चुअली मेक द डिसीजन. ये स्टेप में हम जो डिसीजन लेते हैं एक्चुअल में, चूज अमंग द अल्टरनेटिव्स. यू हैव आइडेंटिफाइड एंड क्लैरिफाइड व्हाट डिसीजन नीड्स टू बी मेड, गैदर्ड ऑल रिलेवेंट इंफॉर्मेशन एंड डेवलप्ड एंड कंसिडर्ड द पोटेंशियल पाथ्स टू टेक. देखो इस पर्टिकुलर स्टेप के अंदर जब आपने सारे स्टेप्स को प्रॉपरली फॉलो किया, आपने सारे अल्टरनेटिव्स को उसके वेटेज के हिसाब से अरेंज कर लिया, अब आपको पता है कि कौन सा अल्टरनेटिव हमें चूज़ करना है. मीन्स यू आर वेरी मच कॉन्फिडेंट अबाउट टू टेक विच अल्टरनेटिव इज़ बेस्ट वन. तो इसी को हम क्या कहते हैं, डिसीजन मेकिंग कहते हैं. एक्चुअल डिसीजन यही होता है लेना. You should be prepared to choose at this step to make your final decision. Consider all of the information you have collected and how this decision may affect each stakeholder. Sometimes the right decision is not one of the alternatives. Very important sentence this one. Sometimes, कभी कभी क्या होता है, सही decision ये best option नहीं होता किसी भी सॉल्यूशन का, बट ए ब्लेंड ऑफ फ्यू डिफरेंट अल्टरनेटिव्स. देखो फॉर एग्जांपल टॉप लेवल आपने 5 अल्टरनेटिव्स क्रिएट किए, 5 में से सबसे पहला अल्टरनेटिव के बहुत सारे आपको यूजफुल आउटकम्स आपको नज़र आ रहे हैं, रिस्क फैक्टर्स में कम है. लेकिन कभी कभी एक सही अल्टरनेटिव चूज करना राइट डिसीजन नहीं होता. कभी कभी ब्लेंड अल्टरनेटिव्स को चूज करना ज़्यादा अच्छा होता है, क्योंकि बड़ी बड़ी जो कॉरपोरेट कंपनीज होती है ये एक्चुअली पब्लिक कंपनीज होती है, प्राइवेट कंपनीज नहीं होती. तो इसमें हर स्टेक होल्डर के कुछ पॉइंट्स को नज़र में रखकर ब्लेंड अल्टरनेटिव्स चूज करना होता है. ब्लेंड मतलब क्या, 2 से 3 अल्टरनेटिव्स को मिक्स करके एक डिसीजन लिया जाता है. इफेक्टिव डिसीजन मेकिंग इन्वॉल्व्स क्रिएटिव प्रॉब्लम सॉल्विंग एंड थिंकिंग आउट ऑफ द बॉक्स. सो डोंट लिमिट यू एंड योर टीम्स टू क्लियर कट ऑप्शंस. तो इस पर्टिकुलर स्टेप के अंदर एक मैनेजर, एक लीडर एक पर्टिकुलर डिसीजन, एक पर्टिकुलर अल्टरनेटिव्स को चूज करता है. ओके हर उस चीज़ों को देखते हुए, जैसे फॉर एग्जांपल ही इज़ वर्किंग फॉर एग्जांपल इन ए बिग कॉरपोरेट कंपनी, देन ही शुड कंसिडर ऑल देयर स्टेक होल्डर्स इंक्लूडिंग देयर स्टाफ टू मेक ए गुड डिसीजन और टू मेक ए इफेक्टिव डिसीजन. देन नेक्स्ट वन इज द एक्शन टेकन, प्लान and execute or take action. Once the final decision maker gives the green light, it's time to put the solution into action. जब सारे research and alternatives choose कर लिए जाते हैं, then एक plan execute किया जाता है उस particular action, उस particular alternatives को implement करने का. Take the time to create an implementation plan so that your team is on the same page for next step. फिर आपको क्या करना होता है, उस particular plan को आपकी team के साथ share करना होता है, ताकि team भी उस particular decision के साथ साथ चलती रहे और ready रहे इसके outcomes के लिए.
then it's time to put your plan into action and monitor the progress to determine whether or not the decision was a good one or bad one. Then सिर्फ implement करना ही important नहीं है, यहाँ पर आपको उसकी progress भी देखना है, साथ साथ उसकी progress देखना है कि किस तरह से हमारा जो alternative properly हमारी company के लिए या इस particular problem के लिए good alternative था या नहीं, उसकी progress आपको देखना होती है. Once you have made your decision, act on it. Develop a plan to make your decision a concrete plan and achievable plan. Develop a project plan related to your decision and then assign tasks to your team. हर एक को specific काम बांट दीजिए और फिर आपकी उसकी progress लेते रहिए कि इस particular plan का, इस particular decision, इस particular alternative का क्या progress है. Then last one is the review your decision and its impact. Last point ये होता है कि आपको, आपने जो decision ले लिया है उसका review करना होता है. अब आपके organization पर उसका क्या असर हो रहा है, कि उसके उसके outcomes क्या हैं, इसी को हम review करते हैं. Then once you have made a decision, you can monitor the success metrics you outlined in the step one. आपको एक ऐसा एनालिसिस का प्लान बनाना होता है कि आपने जो डिसीज़न ले लिया उसके बाद उसकी प्रोग्रेस रिपोर्ट आपको कैसी लेनी है. दिस इज हाउ यू डिटरमाइन वेदर और नॉट दिस सॉल्यूशन मीट्स योर टीम्स क्राइटेरिया ऑफ सक्सेस. नाउ हाउ वी कैन रिव्यू आवर डिसीज़न, हियर आर फ्यू क्वेश्चंस टू कंसिडर व्हेन रिव्यूइंग योर डिसीज़न. Number one, did it solve the problem your team identified in step one? Very much important question for reviewing your decision. After implementation, you have to make a question. Did it solve the problem? सबसे पहले आपने जो problem निकाला, जो आपको step one में आपको बताया था कि आपको सबसे पहले identify करना है कि आपको आपकी problem क्या है. Then उसके information को हमें collect करना होता है. फिर बहुत सारी इन्फॉर्मेशन कलेक्ट करने के बाद बेस्ट अल्टरनेटिव को चूज़ करना होता है, उसके उसको वेट करना होता है किस में रिस्क फैक्टर कम है, किस में रिस्क फैक्टर ज़्यादा है. तो जब हम प्लान बना लिए, हमने डिसीजन ले लिया, अब हम उसकी प्रोग्रेस कैसे कैलकुलेट करेंगे. ऑब्वियसली जो हमारी प्रॉब्लम थी क्या वो सॉल्व हो रही है या नहीं हो रही है, ये पहला इम्पोर्टेंट हमारा मेट्रिक होना चाहिए हमारे एक डिसीजन को रिव्यू करने का. नंबर टू, डिड दिस डिसीजन इम्पैक्ट योर टीम इन ए पॉजिटिव और नेगेटिव वे. दूसरा ऑब्वियसली ये होना चाहिए कि क्या प्रॉब्लम तो सॉल्व हो रही है, और फॉर एग्जांपल अगर आपकी टीम या आपके ऑर्गेनाइजेशन पर इसका नेगेटिव इम्पैक्ट पड़ रहा है तो ये डिसीजन फॉल्ट डिसीजन मीन्स गलत डिसीजन रहेगा. विच स्टेक होल्डर बेनिफिटेड फ्रॉम दिस डिसीजन. ऑब्वियसली किसका, कौन से स्टेक होल्डर का इसमें ज़्यादा फायदा है, कौन से स्टेक होल्डर का इसमें नुकसान है, ये भी आपको कैलकुलेट करना है. विच स्टेक होल्डर वेयर इम्पैक्टेड नेगेटिवली. ऑल दीज यू शुड हैव टू कैलकुलेट एंड दिस इज द रिव्यू योर डिसीजन. नेक्स्ट स्टेप इज टू क्रिएट ए प्लान फॉर इम्प्लीमेंटेशन. This involves identifying what resources are required and gaining support from employees and stakeholder. Note, getting other involved with your decision is a key component of executing your plan effectively. So be prepared to address any questions or concerns that may arise. आपने डिसीजन ले लिया, ऑब्वियसली आपके हायर अथॉरिटीज़ आपसे क्वेश्चंस करेगी. क्या क्वेश्चंस करेगी? सेम क्वेश्चंस कि क्या हमारी कंपनी के लिए ये अल्टरनेटिव ठीक है, क्या प्रोग्रेस है इस पर्टिकुलर प्लान की, इस पर्टिकुलर डिसीज़न की. तो आपको हर उस चीज़ के लिए तैयार रहना है. अगर आप ऐसे लेवल पर हो जहाँ पर आपको कोई डिसीज़न लेना है, तो ये थे डिसीजन मेकिंग के 7 इम्पॉर्टेंट स्टेप्स जिससे आप एक अच्छा डिसीजन
किसी प्रॉब्लम के लिए ले सकते हो। ऑब्वियसली हम डे टू डे लाइफ में देखते हैं कि ऐसे बहुत सारे हमें प्रॉब्लम्स आते हैं, जैसे फॉर एग्जांपल 12th के बाद बच्चों को, स्टूडेंट्स को ये समझ में नहीं आता है कि उन्हें कौन सी फील्ड को चूज़ करना है। एक सिंपल सी एग्जांपल है, ऑब्वियसली एक क्वेश्चन मार्क है कि हमें आगे क्या करना है। किसी के पास ऑप्शन होता है इंजीनियरिंग करना, किसी के पास ऑप्शन होता है डॉक्टरी करना, कुछ स्टूडेंट्स तो ऐसे होते हैं कि उन्हें कुछ पता ही नहीं उन्हें क्या करना है। तो ऐसी सिचुएशन में ये सारे जो स्टेप्स हैं, ये पहले हमें क्या करना है, इसको फॉलो करना है। पहले तो आपको प्रॉब्लम पता चल गई कि हमें क्या करना है, ये पहली स्टेप हो गई। सेकंड स्टेप ये होती है कि आपको इन्फॉर्मेशन कलेक्ट करना है। इन्फॉर्मेशन आपको इस पर्टिकुलर क्वेश्चन के लिए कहाँ कहाँ से इन्फॉर्मेशन मिल सकती है। ऑब्वियसली आपके सबसे पहला है आपके पेरेंट्स हैं, कि जो काफ़ी एक्सपीरियंस्ड हैं और उन्हें पता होता है कि क्या बेस्ट बेस्ट आपके लिए रहेगा। देन ऑब्वियसली उसके सेकंड बाद या आप उस लेवल पर ही उसको इक्वली जज कर सकते हो कि टीचर्स टीचर्स भी आपको एक ऐसी बेस्ट मतलब इन्फॉर्मेशन दे सकते हैं, क्योंकि वो उसी फील्ड से रिलेटेड हैं, उन्होंने बहुत सारे स्टूडेंट्स की बैचेस को देखा हुआ है, वो आपको अच्छा एक इन्फॉर्मेशन दे देंगे। देन फिर आपको कुछ इन्फॉर्मेशन अलग अलग सी रिसोर्सेज से कलेक्ट करना है, जैसे कुछ नेट से कलेक्ट करना है कि कौन सी फील्ड को ज़्यादा वेटेज है, कौन सी फील्ड मेरे पर्टिकुलर रिजल्ट से मैच खाती है। मीन्स अगर फॉर एग्जांपल मुझे किसी स्टूडेंट्स को 12th में या साइंस में उसको बहुत कम मार्क्स है, लेकिन फिर भी वो डॉक्टरी का ख्वाब रखता है, तो ऐसी सिचुएशन में क्या किया जाए। तो ये सारा क्या हुआ, इन्फॉर्मेशन कलेक्शन हुआ, डेटा कलेक्शन हुआ। देन उसके बाद हमें सारे इन्फॉर्मेशन को देखते हुए अल्टरनेटिव्स को चूज़ करना है, कि फॉर एग्जांपल कि वो साइंस का स्टूडेंट वो इंजीनियरिंग में जा सकता है क्या, वो डॉक्टरी लाइन में जा सकता है क्या, वो फार्मेसी लाइन में जा सकता है क्या। तो ये सारे अल्टरनेटिव्स हो गए। देन इसी डिसीजन मेकिंग की स्टेप से फोर्थ स्टेप क्या है, फिर आपको वे करना है कि कौन सा अल्टरनेटिव बेस्ट है उस पर्टिकुलर स्टूडेंट के लिए, उसकी मेंटल एबिलिटी के हिसाब से, उसकी आईक्यू लेवल के हिसाब से, उसके रिजल्ट के हिसाब से। देन फिर हमें क्या करना होता है, नेक्स्ट स्टेप को फॉलो करनी होती है, किसी एक अल्टरनेटिव को चूज़ करना होता है। तो ये स्टेप को आप अपनी डे टू डे लाइफ में इन्वॉल्व कर सकते हो। ओके उसके बाद कुछ ऐसे यहाँ पर हमें ये देखना है कि कितने टाइप के डिसीजन मेकिंग होते हैं। वन बाय वन हमें देखना है, चार इंपॉर्टेंट टाइप्स होती है डिसीजन मेकिंग की। देर आर फोर डिफरेंट स्टाइल्स ऑफ डिसीजन मेकिंग। नंबर वन इज डायरेक्टिव डिसीजन मेकिंग। अब डायरेक्टिव डिसीजन मेकिंग देखो, उसका नाम ही इंडिकेट करता है कि कहीं ना कहीं ये कुछ ऐसे लेवल के पर्सन्स होते हैं जिनके पास काफ़ी पावर होती है और जो अकेले खुद डिसीजन ले सकते हैं किसी की सलाह लिए बगैर, इसी को हम डायरेक्टिव डिसीजन मेकिंग कहते हैं। लेट्स सी, डायरेक्टिव डिसीजन मेकर टिपिकली वर्क्स आउट द प्रोस एंड कॉन्स ऑफ द सिचुएशन बेस्ड ऑन व्हाट दे ऑलरेडी नो। ऑब्वियसली जैसे कि हमने डिसीजन मेकिंग प्रोसेस में देखा, प्रोस एंड कॉन्स को ध्यान में रखते हुए, अल्टरनेटिव्स के प्रोस एंड कॉन्स को ध्यान में रखते हुए डिसीजन लिया जाता है। तो डायरेक्टिव डिसीजन मेकर्स भी ऐसा ही करते हैं। डायरेक्टिव डिसीजन मेकर्स आर वेरी रीजनेबल एंड हैव ए लो टॉलरेंस फॉर अनसर्टेनिटी। ये कुछ मैनेजमेंट की टर्मिनोलॉजी है, लो टॉलरेंस फॉर अनसर्टेनिटी। इसका मीनिंग ये होता है कि अनप्रेडिक्टेबल इवेंट्स दैट डिस्टर्ब ऑपरेशंस एंड परफॉर्मेंस ऑफ एन ऑर्गेनाइजेशन। देखो, किसी एक ऑर्गेनाइजेशन में, किसी एक कंपनी के अंदर कुछ ऐसे इवेंट्स होते हैं, अनप्रिडिक्टेबल इवेंट्स होते हैं दैट डिस्टर्ब द ऑपरेशन एंड परफॉर्मेंस ऑफ एन ऑर्गेनाइजेशन, तो उसी को हम क्या कहते हैं, अनसर्टेनिटी कहते हैं। तो डायरेक्टिव डिसीजन मेकर्स आर वेरी रीजनेबल एंड हैव लो टॉलरेंस फॉर अनसर्टेनिटी। मीन्स व्हाट, दे आर वेरी कॉशियस। वो डाउट्स अगर कहीं रहा तो उस पर्टिकुलर अल्टरनेटिव को साइड में कर देते हैं, इसी को हम लो टॉलरेंस फॉर अनसर्टेनिटी कहते हैं। देयर डिसीजंस आर रूटेड इन देयर ओन नॉलेज एक्सपीरियंस एंड रैशनल
रादर देन गोइंग टू अदर फॉर मोर इन्फॉर्मेशन। मैं आपको पहले बताया कि ऐसे पर्संस के पास पावर होती है जो किसी से सलाह लिए बगैर भी अपना डिसीजन ले सकते हैं। द अपसाइड ऑफ दिस स्टाइल इज डिसीजन मेकिंग इज क्विक, ओनरशिप इज क्लियर एंड इट डज नॉट रिक्वायर एक्स्ट्रा कम्युनिकेशन। टाइम बचता है, एक्स्ट्रा कम्युनिकेशन में एनर्जी और टाइम दोनों वेस्ट होता है। देन डिसीजन काफ़ी फास्ट आता है, क्विक आता है। हाउएवर डायरेक्टिव डिसीजंस कैन समटाइम बी मेड इम्पल्सिवली विदाउट ऑल द नेसेसरी इंफॉर्मेशन। ऑब्वियसली देखो, जब किसी से डिस्कस किए बगैर ये डिसीजन लिया जाता है तो ये कहीं ना कहीं इम्पल्सिवली होता है। मतलब क्या, सडनली एंड विदाउट एनी थिंकिंग। क्योंकि एक अकेला इंसान डिसीजन ले रहा है विदाउट कलेक्टिंग इंफॉर्मेशन, विदाउट डिस्कसिंग एनी अदर पीपल, तो इसमें क्या होता है कि बिना, कभी कभी बिना सोचे समझे डिसीजन ले लिया जाता है, उसी को इम्पल्सिवली कहते हैं। ओके, नेक्स्ट वन इज, अच्छा, व्हेन टू यूज डायरेक्टिव डिसीजन इन प्रिडिक्टेबल सॉल्यूशंस सिचुएशंस विद अपॉर्चुनिटीज फॉर लर्निंग, फायर फाइटिंग, फ्लाइंग, स्पोर्ट्स, also in highly uncertain situations where you can't necessarily rely on data. obviously देखो, जब फॉर एग्जाम्पल, सिंपल से एग्जाम्पल स्पोर्ट्स में लेते हैं, एक स्पोर्ट्स पर्सन क्या डाटा कलेक्ट करता बैठेगा? अभी फॉर एग्जाम्पल ग्राउंड में मैच शुरू है, क्या उसे डाटा कलेक्ट करना है कि क्या डिसीजन लेना है? नहीं, एक कैप्टन जो होता है वो ऑलरेडी वहाँ स्पॉट पर डिसीजन ले सकता है, उसी को हम क्या कहते हैं, डायरेक्टिव डिसीजन कहते हैं। नेक्स्ट वन इज द सेकेंड इम्पोर्टेंट डिसीजन मेकिंग इज एनालिटिकल डिसीजन मेकिंग। एनालिटिकल डिसीजन मेकर्स केयरफुली एनालाइज डेटा टू कम अप विद ए सॉल्यूशन। एनालाइज करते हैं वो डेटा को, दे आर केयरफुल एंड अडॉप्टेबल अडॉप्टेबल थिंकर। मीन्स दे आर वेरी कॉशियस, दे थिंक ईच एंड एवरी अल्टरनेटिव, देयर प्रोज एंड कॉन्स, एंड दे विल इन्वेस्ट टाइम टू ऑब्टेन इंफॉर्मेशन टू फॉर्म ए कंक्लूजन। ऑब्वियसली इंफॉर्मेशन कलेक्ट करना यहाँ इंपॉर्टेंट है, एनालिसिस करते हैं ना उस पर्टिकुलर एनालिटिकल डिसीजन मेकिंग में अल्टरनेटिव्स के जो सारे प्रोज एंड कॉन्स हैं उनको एनालिसिस किया जाता है, और उसके लिए ऑब्वियसली डाटा कलेक्शन है, उसमें टाइम वेस्ट होता है, टाइम कंज्यूमिंग प्रोसेस है। These decision makers are task oriented but have high tolerance for ambiguity. Ambiguity means understood in more than one way. Analytical जो thinkers होते हैं वो कहीं ना कहीं हर चीज को दो पहलू से देखते हैं। So इसीलिए यहाँ एक terminology, high tolerance for ambiguity. Before taking an action, analytic decision makers review a large amount of data and for example base their decision on direct observation data and facts etc. analytic decision makers on the other hand will seek information and opinion from others to validate or disprove their own expertise, unlike the directive decision makers. directive decision makers ne kya dekha, ek managerial level ka ek leader jo main post par hai wo direct decision le sakta hai without collecting much more information and without discussing their staff members. But यहाँ पर analytic decision makers जो होते हैं वो सभी से, उनके staff से information collect करता है, discuss करता है, और बाहर से भी information collect करता है. This method of decision making is well rounded yet it can be time consuming. Obviously आपको अभी बताया कि time consume हो सकता है. Analytic decisions are helpful in situation where there may be more than one right answer. Obviously, analytic decision maker का सबसे बड़ा benefit ये है कि for example आपके पास एक से ज़्यादा ऐसे alternatives हैं जो आपकी problem को solve करने के लिए fit बैठ रहे हैं, तो उस situation में भी हमें एक ऐसा option choose करना होता है, एक ऐसा alternative choose करना होता है जो सबसे ज़्यादा best हो, तो उसके लिए हमें एनालिसिस करना होता है डेटा। तो इस पर्टिकुलर टाइप ऑफ डिसीजन मेकिंग में यही चीज़ हमें सीखने मिलती है। यूज दिस
method of decision making to tackle problems where cause and effect relationship can be found but is not immediately obvious. Cause and effect ऐसा होता है, one event leads to another one, मतलब एक ऐसा अल्टरनेटिव जो ऑब्वियसली किसी ने किसी दूसरे अल्टरनेटिव से लिंक्ड हो या उसका इफेक्ट हमें वहाँ दिखाई देता हो. यू आर मोस्टली यूजिंग दिस मेथड टू इन्वेस्टिगेट ए वैरायटी ऑफ पॉसिबिलिटीज और सॉल्यूशंस विथ फैक्ट बेस्ड मैनेजमेंट गाइडिंग प्रॉपर एक्शन. नाउ वेयर वी कैन यूज एनालिटिकल डिसीजन टू मेक बिग डिसीजन विद लॉन्ग इन्वेस्टमेंट हॉराइजंस एंड reliable data in oil and gas and pharma industries whether to go to grad school or not. So these are some examples where we can use the analytic decisions. Next one is conceptual decision making. Conceptual decision makers are innovative. Obviously conceptual. तो ऐसे जो decision makers होते हैं वो काफ़ी creative and innovative ideas वाले होते हैं. And adventurous, curious about new things and willing to take chances. But इस situation में कहीं ना कहीं experience को side में रखा जाता है, information को side में रखा जाता है और new innovative ideas को promote किया जाता है, chance दिया जाता है, risk लिया जाता है. इसी को हम conceptual decision making कहते हैं. They are big pictures, creative thinkers that enjoy exploring a wide range of ideas and possibilities. They gather and evaluate information from many different perspective and joining various clues and passing intuitive judgments as they work to identify emerging patterns. यहाँ पर जो conceptual decision makers होते हैं वो कहीं ना कहीं information collect करते हैं, link करते हैं अलग अलग information को एक दूसरे से और कुछ नया क्रिएटिव आइडियाज़ या कुछ अल्टरनेटिव खुद क्रिएट करते हैं. तो इसको चांस लेना कहते हैं. काफ़ी रिस्क होता है इस पर्टिकुलर डिसीजन मेकिंग में. इन कंपैरिजन टू डायरेक्टिव एंड एनालिटिक डिसीजन मेकिंग, कंसेप्चुअल डिसीजन मेकिंग अडॉप्ट्स ए मोर सोशल अप्रोच. कंसेप्चुअल डिसीजन मेकर्स वैल्यू टीम वर्क एंड फोस्टर क्रिएटिव थिंकिंग वाइल टेकिंग इंटू अकाउंट ए वराइटी ऑफ व्यू पॉइंट्स. ऑब्वियसली जो मैनेजरियल लेवल का पर्सन होता है अगर वो कंसेप्चुअल डिसीजन मेकिंग करना चाहता है तो हर एक स्टाफ से कहीं ना कहीं उसकी थिंकिंग को पूछता है, उनकी क्रिएटिविटी को पूछता है. तो इसी को हम कंसेप्चुअल डिसीजन मेकिंग कह सकते हैं. व्हेन मेकिंग क्रिटिकल डिसीजंस दीज डिसीजन मेकर्स आर गोल ओरिएंटेड एंड प्रिफर टू लुक फार अहेड. ये काफ़ी दूर का सोचते हैं, लॉन्ग टर्म प्लानिंग इनके अंदर होती है. एंड अननोन वेरिएबल्स आर टेकिंग टू अकाउंट व्हाइल यूजिंग ए कंसेप्चुअल डिसीजन मेकिंग. सो दिस इज ऑल अबाउट द कंसेप्चुअल डिसीजन मेकिंग. एंड द लास्ट वन इज बिहेवियरल डिसीजन मेकिंग. बिहेवियरल डिसीजन मेकर्स ट्राई टू मेक श्योर एवरीवन वर्क्स टू वेल टुगेदर. बिहेवियर यहाँ पर आता है. तो बिहेवियर डिसीजन मेकर जो होते हैं हर एक को साथ में लेकर चलने वाला ऐसा कोई प्लान रहे, ऐसा कोई डिसीजन रहे, ऐसे डिसीजंस को हम बिहेवियर डिसीजन मेकिंग कहते हैं. लाइक द कंसेप्चुअल डिसीजन स्टाइल, बिहेवियरल डिसीजन मेकिंग इज ग्रुप ओरिएंटेड. हाउएवर रादर दैन सजेस्टिंग पोटेंशियल सॉल्यूशंस द ग्रुप इज गिवन द ऑप्शन अवेलेबल टू देम. देखो यहाँ काफ़ी फर्क है बिहेवियरल डिसीजन मेकिंग में और कंसेप्चुअल डिसीजन मेकिंग में. दोनों में कहीं ना कहीं एक चीज़ कॉमन है कि यहाँ पर ग्रुप डिस्कशन, ग्रुप मतलब ग्रुप्स को इन्वॉल्व करके डिसीजन लिया जा रहा है. जहाँ पर कंसेप्चुअल डिसीजन मेकिंग में स्टाफ से और एक्सपर्ट से उनकी क्रिएटिविटी को पूछा जाता है, जबकि बिहेवियरल डिसीजन मेकिंग में उनसे उनके पास क्या अवेलेबल डेटा है या क्या अवेलेबल सॉल्यूशन है, उनके पास ऑप्शंस क्या है, बस उन पर ही बात की जाती है. फ्रॉम देयर द ग्रुप डिस्कसेस द प्रोज एंड कॉन्स ऑफ ईच चॉइसेस.
फॉर एग्जाम्पल मैंने कोई अल्टरनेटिव रखा, ऑब्वियसली ग्रुप डिस्कशन चल रहा है तो किस कोई इसका प्रोज बताएगा, कोई कॉन्स बताएगा, उसके कोई फायदे बताएंगे, कोई नुकसान बताएंगे, तो इस पर बात की जाती है। दिस स्टाइल ऑफ डिसीजन मेकिंग कंसिडर्स मेनी डिफरेंट आउटलुक्स एंड ओपिनियंस इन द प्रोसेस एंड दे इवेल्युएट इंफॉर्मेशन इमोशनली एज वेल एज इंटेंशिवली। तो ये था बिहेवियरल डिसीजन मेकिंग, जिसमें जो ग्रुप बिहेवियरल डिस्कशन डिसीजन मेकर जो होते हैं वो ग्रुप डिस्कशन करते हैं और अवेलेबल ऑप्शंस क्या है उनके पास उस पर डिस्कस किया जाता है, ना कि किसी क्रिएटिविटी पर बात की जाती है, ना कि कोई चांस या रिस्क लिया जाता है। जबकि यहाँ पर बात की जाती है कि इस पर्टिकुलर अल्टरनेटिव में इतना रिस्क है और इस पर्टिकुलर अल्टरनेटिव में इतना रिस्क है, तो जिसमें रिस्क कम होता है उसको फाइनलाइज कर लिया जाता है। तो इसे बिहेवियरल डिसीजन मेकिंग कहा जाता है। सो डियर स्टूडेंट, दिस इज़ ऑल अबाउट डिफरेंट एस्पेक्ट्स ऑफ डिसीजन मेकिंग, इट्स टाइप, हमने देखा बहुत सारे इसकी टाइप्स देखा। आई होप यू विल लर्न फ्रॉम इट अलॉट एंड यू विल अप्लाई इन योर डे टू डे लाइफ एंड योर प्रोफेशनल लाइफ ऑल्सो। So thank you all of you for listening and watching this video. Thank you so much.